गाइस ये IQOO 13 और ये वाला जो मेरे पास वेरिएंट है 16 GB रैम एंड 512 GB स्टोरेज के साथ में। तो देखते हैं गाइस इसके अंदर क्या क्या निकलता है। सबसे पहले आपको फ़ोन मिल जाता है ऊपर ही। और एक ये ट्रांसपेरेंट कवर भी मिल जाता है और इसके नीचे 120 वोल्ट का चार्जर टाइप सी केबल।